ठट्टा के शहर सजावल में वतन कार्ड की दूसरी किस्त देने के लिए बनाई गई लिस्ट में से नाम गायब किए जाने पर मुतासरीन ने एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुतासरीन ने मेन शाहराह पर 3 घंटे तक धरना दिया और टायर जलाकर नादरा अमले के खिलाफ नारेबाजी की। मुतासरीन ने इल्जाम लगाया कि नादरा के अमले ने 30,000 मुतासरीन के नाम लिस्ट में से गायब कर दिए हैं, जबकि गैर मुस्तहिक अफराद को वतन कार्ड की रकम जारी की जा रही है। उनका ये कहना था कि सब डिवीजन की चारों तहसीलों के मुतासरीन के लिए सिर्फ एक सेंटर मकली में कायम किया गया है, जिससे दूर दराज इलाकों से आने वाले मुतासरीन को परेशानी का सामना है। और अब